वफादार थी, मैं वफादार हूँ, मैं वफादार थी, मैं वफादार हूँ। हाँ मैं मुस्कान हूँ, हाँ मैं मुस्कान हूँ। आँखों से मुझे तूने क्या चीज पिला दी, पीते ही जिसे मैंने दुनिया ही भुला दी। किस बात की जालिम ने मुझको ये सजा दी, किस बात की जालिम ने मुझको ये सजा दी। दीवानों की बस्ती में जो आग लगा दी। प्यार दिल में बसा लिया मैंने, प्यार दिल में बसा लिया मैंने, हर सुकून जैसे पा लिया मैंने। सारी दुनिया से तोड़कर रिश्ता, सारी दुनिया से तोड़कर रिश्ता, तुझको अपना बना लिया मैंने। जो एक शाम तेरी मेरे नाम हो जाए, जो एक शाम तेरी मेरे नाम हो जाए, तो मेरा और भी ऊंचा मकाम हो जाए। नजर उठाऊं तो चारों तरफ उजाले हो, नजर उठाऊं तो चारों तरफ उजाले हो। बिखेरू जुल्फ तो दिन में ही शाम हो जाए। मैं ये शायरी अपनी बहनों को सुनाना चाहती हूँ। बड़ा दिल है हर मंजर अच्छा नहीं लगता, बड़ा दिल है हर मंजर अच्छा नहीं लगता। तुम्हारे बिन न जाने क्यों सफर अच्छा नहीं लगता। जमाने भर की सारी नेमतें मौजूद हों लेकिन, जमाने भर की सारी नेमतें मौजूद हों लेकिन, अगर बेटी ना हो, अगर बेटी ना हो घर में तो घर अच्छा नहीं लगता। अगर आपको मेरी शायरी पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो कल फिर मिलते हैं, तब तक के लिए बाय बाय।